सांस अंदर भरिएगा और सांस बाहर छोड़िएगा। एकदम शरीर हल्का, एकदम ढीला, एकदम हल्का, बिल्कुल हल्का। एकदम इजी, एकदम बिल्कुल इजी, एकदम गर्दन को एकदम हल्का रखिएगा, बिल्कुल हल्का, बिल्कुल हल्का, बिल्कुल इजी इजी। ठीक है, ठीक है, गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड। बिल्कुल बिल्कुल हल्का रखिएगा, ढीला। रखिएगा। ठीक है, बिल्कुल हल्का हल्का। आप गर्दन कुछ नहीं कीजिए, एकदम हल्का छोड़ दीजिए, एकदम हल्का हल्का, बिल्कुल हल्का छोड़ दीजिए। बिल्कुल हल्का, ठीक, रखिएगा। थोड़ा सा बस। शरीर को एकदम हल्का रखिएगा, बिल्कुल इजी, बिल्कुल इजी। चलिए, ठीक है। एकदम शरीर हल्का रखिए, शरीर हल्का, शरीर हल्का। लॉन्ग एक्सिस स्पाइनल डिकम्प्रेशन। एकदम हल्का हल्का, इजी इजी इजी, ठीक है। चलिए, सर्वाइकल, इसको कहते हैं सर्वाइकल ट्रैक्शन। गुड, हल्का इजी इजी। हमारा हाथ चापिए, तो छोड़िएगा, चापिएगा, छोड़िएगा, हाथ चापिए, छोड़िए, हाथ चापिए,
छोड़िए, हाथ चापिए, छोड़िए, गुड, बहुत बढ़िया। अच्छा, यहाँ जो ट्रीटमेंट आप ले रहे हैं, आपको कैसा महसूस हो रहा है, कैसा फीलिंग हो रहा है? बहुत अच्छा फील हो रहा है और बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। शरीर बहुत हल्का हो गया, हल्का हो गया है ना? अच्छा भी लग रहा है। ठीक है, और एक दो और सीटिंग कीजिएगा ना, शरीर बिल्कुल ठीक होगा। जितना भी बीमारी है आपका, बैक पेन वगैरह है, ये सब कंप्लीट हो जाएगा। लग ही रहा है, थोड़ा बहुत अच्छा लग रहा है। बिल्कुल इजी लग रहा है, बहुत शरीर हल्का लग रहा है। बहुत हल्का लग रहा है। ठीक है, और कोई पेशेंट को आने के लिए आप प्रीफर करेंगे यहाँ? जी जी। ठीक ठीक, कोई भी हो इस तरह का, जो बैक पेन हो, अपर बैक पेन, लोअर बैक पेन, नी पेन, उसको आप रिफर कीजिए। अगर इस तरह का है तो हम लोग ट्रीटमेंट देते हैं। जी। ठीक है, ओके।